तो दोस्तों, एक भड़ुआ प्रधान सिर पर टीवी रख के अपने चमचों के साथ नारे लगवाते हुए टेम्पू पर बैठा आ रहा होता है। तभी टेम्पू की पहिया एक गड्ढे में चली जाती है। तो प्रधान टीवी को नीचे साइकिल पर गिरा देता है। तो साइकिल के पीछे की पहिया टेढ़ी हो जाती है और आगे की पहिया निकलकर तसले में ले जा रहा कीचड़ का पानी रंगा को लगती है। तो रंगा जाकर आगे हो रहा बिजली का बर्थडे के केक पर कीचड़ का पानी गिरा देता है और रंगा कपड़े को फाड़कर शैतानों की दुनिया में आ जाता है। और आगे रखें, मटके में लड़ता है तो रखा मटका नीचे गिरकर फूट जाता है। तो उसमें से एक डरावना जिन निकलता है और जिनके हाथ में सोने का मटका होता है। तो रंगा मटके को देखकर छीनने चलता है तो उसकी बनियान फट जाती है और एक जिन ढेर सारी मिर्ची खिलाकर उसकी हालत खराब कर देता है। दोस्तों, आपके माँ बाप की कसम, लाइक और सब्सक्राइब करें।